प्यारे दोस्तों, एक लोहार और एक सुनार की दुकान बिल्कुल आमने सामने थी। लोहार दिन भर एक लोहे के हथौड़े से लोहे को पीटता रहता था अपनी दुकान में। वहीं ठीक सामने जो दुकान आमने सामने सटी हुई थी सुनार की, वो भी एक लोहे के हथौड़े से सोने को ठीक करने के लिए बार बार ठुकाई करता रहता था। जानते हैं दोस्तों, जब वो दोनों ठोंकते थे, जब लोहे को गर्म किया जाता था या सुनार जब सोने को लोहे के हथौड़े से ठोंकता था, तो उसके बहुत छोटे छोटे कण उड़ करके हवा में बाहर निकलते और कभी कभी लोहे के कणों का और सोने के कणों का आमना सामना हो जाता, वो आपस में मिल जाते और मिलते मिलते कई बार उनकी आपस में दोस्ती हो जाती। एक दिन सोने के कण ने लोहे के कण से कहा, छोटे से कण से, कि मेरा सुनार बहुत ही खराब आदमी है, बेदर्द इंसान है, जब देखो मुझे लोहे के हथौड़े से पीटता रहता है। जो सामने लोहे का कण था, उससे जो मिला था बाहर, वो मुस्कराया, लेकिन साथ ही उदासी भरे अंदाज में बोला कि दोस्त, तुम तो सोना हो, तुम्हें मारने वाला पीटने वाला तो लोहे का हथौड़ा है, यानी कि लोहा है, लेकिन मैं तो लोहा हूं, यानी कि इस छोटे से फॉर्म में जो तुम मुझे देख रहे हो, लोहा होकर भी मुझे मेरा ही अपना हथौड़ा लोहे का हमेशा पीटता रहता है। दोस्त, लोहे से तो आपका कोई रिश्ता नहीं, इसलिए वो आपको पीटता है, बाहर का होकर के आपको चोट पहुंचाता है तो आपको दर्द होता है। लेकिन जब कोई अपना, जो लोहे का हथौड़ा है, वो मेरा अपना है, लेकिन जब वो मुझे पीटता है तो मेरे दिल को बहुत चोट लगती है। आज मैं बहुत दुखी हूं दोस्त। प्यारे दोस्तों, उसकी इस बात से, इस कहानी से मुझे एक बात समझ में आती है कि कई बार इंसान बाहर के लोगों से तो निपट सकता है, भिड़ सकता है, यदि बाहर का कोई चोट पहुंचाए तो शायद वो चोट उतना दिल को न लगे, लेकिन जब आपका कोई अपना, चाहे वो रिश्तेदार हो, नातेदार हो, आपका कोई बंधु बांधव हो, आपके अपने हो, चाहे पत्नी हो, चाहे पत्नी का पति हो या उसके बच्चे हो, जब वो कभी कभी ऐसा व्यवहार करते हैं अपनों के साथ तो बुरा लगता है। मैं निवेदन करना चाहूंगा कि बाहर के लोग बेशक आपके साथ कुछ बुरा कर बैठें, लेकिन कम से कम इतना ध्यान रखें कि जो आपके अपने हैं उनके दिल को चोट न पहुंचाएं। क्योंकि लोहे का कण जब चोट खाता था तो एक ही बात अकेले में कहता था कि दर्द का इस जहां में किसी से रिश्ता नहीं होता, दर्द तो तन्हा है, तन्हा तन्हा ही रोता।